रुखसार की अम्मी जान तो बैलन उठा ली थी रुखसार की ये हरकत देखकर। तभी रुखसार खुद को बचाते हुए बोली, अम्मी जान थम जाओ, मैं इन सब्जियों को फैला नहीं रही बल्कि इस मेस को ऑर्गेनाइज कर रही हूँ। अम्मी बोली, और वो कैसे? अरे मेरी अम्मी जान ऐसे, ये देखो आज मेरे हाथों क्या लगा है। क्यों? सजने सौरने का हक सिर्फ हमें है क्या? कभी कभार इन फ्रिज को भी सजा दो। धनिया पत्ती के लिए तो मुझे ये बेस्ट लगा क्योंकि इसमें दिया हुआ ये नेट सपोर्ट धनिया पत्ती या किसी भी सब्जियों को गलने और सड़ने नहीं देता। इस एयर टाइट कंटेनर में सब्जियां और फल के साथ साथ कच्चा फिश भी स्टोर करके रख सकते हैं और इसकी टाइटनेस की वजह से फ्रिज में स्मेल फैलने नहीं देती। बहुत सस्ते दाम में यूजफुल प्रोडक्ट मिल रहा है। सोचो मत, अपनी पड़ोसियों से कहो जल्दी ऑर्डर करें इससे पहले कि ये प्रोडक्ट आउट ऑफ सेल हो जाए। Comments for link.